सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, बदन दर्द, सिर दर्द, गले की खराश को एक दिन में जड़ से खत्म कर देगा ये देसी नुस्खा। दोस्तों, इन दिनों तेजी से मौसम बदल रहा है। कभी धूप, कभी कोहरा तो कभी बारिश होने की वजह से बीमार होने का खतरा बढ़ जाता है। मौसम में जल्दी जल्दी परिवर्तन होने से इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होने लगता है। यही वजह है कि ऐसे मौसम में मरीजों की संख्या भी बढ़ जाती है। आजकल हर कोई सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, टॉन्सिल्स, गले की खराश, बदन दर्द जैसी समस्याओं से परेशान है। सर्दी खांसी होने पर कई सारी बीमारियां शरीर को जकड़ लेती हैं। यदि किसी को सर्दी हो जाए तो फिर पूरे बदन, सिर में दर्द, नाक का बंद होना, खांसी और बुखार आदि जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। इन समस्याओं से राहत पाने के लिए बार बार एंटीबायोटिक लेना सेहत के लिए ठीक नहीं है। इससे आपको राहत तो मिल जाती है, लेकिन यह दवाएं धीरे धीरे आपकी किडनियों और अन्य अंगों को नुकसान पहुंचाती रहती हैं। हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बता रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आपका सर्दी खांसी को कुछ ही दिन में जड़ से खत्म कर सकते हैं। इसके बाद आपको डॉक्टर के पास जाकर दवाई लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। अक्सर आपने देखा होगा कि घर के बड़े लोग ऐसी स्थिति में अदरक और शहद का सेवन करने की सलाह देते हैं, लेकिन ज्यादातर लोगों को इस बात की जानकारी नहीं है कि इन चीजों का सेवन कैसे करना है, जिससे उन्हें आराम नहीं मिल पाता है। दरअसल आपको इन चीजों को कच्चा नहीं खाना है, बल्कि इन्हें पकाकर खाना है। आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए करना यह है, जिसमें आपको चाहिए होगा 100 ग्राम गुड़, अदरक लेना होगा। अदरक का 2 से 3 इंच का टुकड़ा लीजिए। हल्दी पाउडर आपको चाहिए होगा 1 छोटी चम्मच और अजवाइन 1 छोटी चम्मच। इसे बनाना किस तरह से है जरा देखिए। इसे बनाने के लिए सबसे पहले अदरक को छीलकर अच्छी तरह से धो लें। अब अदरक को कद्दूकस कर लें और एक प्लेट में गुड़ को भी फोड़ लें। एक बड़ा तड़का पैन या फिर कोई भी बर्तन गैस पर चढ़ा दें और फिर इसके अंदर गुड़, अदरक, अजवाइन और हल्दी पाउडर डालकर कुछ देर पका लें। यदि आपको कच्ची हल्दी मिल जाती है तो यह आपके लिए और भी अच्छा है, लेकिन यदि कच्ची हल्दी नहीं मिलती है तो आप हल्दी पाउडर से काम चला सकते हैं। सभी चीजों को तब तक पकाएं जब तक कि गाढ़ा ना हो जाए। पकाते समय इसे बीच बीच में चलाते रहें ताकि यह जले ना। जब यह गाढ़ा हो जाए तो इसे एक बर्तन में निकाल लें और फिर इसका सेवन करें। आप इस मिश्रण का दवा के तौर पर सुबह, शाम और दोपहर तीनों समय 2-2 चम्मच सेवन कर सकते हैं। इस एक बात का ध्यान रखें कि इसे लेने के कुछ देर बाद तक पानी ना पिएं। आप इसे अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चे अक्सर दवाई खाने से परहेज करते हैं। बच्चों को ये मिश्रण पसंद आएगा क्योंकि स्वाद में ये मीठा होता है। दोस्तों, इसका किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं है और सामान्य स्थिति में रोजाना 2 चम्मच लेने से इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत बनता है। हालांकि आपको बच्चों को इसका अधिक सेवन नहीं कराना चाहिए। इसके सेवन के बावजूद अगर सामान्य लक्षण सही नहीं होते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो दोस्तों, इस रेमेडी का जरूर इस्तेमाल करके देखिए और स्वस्थ रहिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग इस जानकारी का फ़ायदा उठा सकें और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।